टकला खोल लेते हैं। टकला खोलने के बाद हमको ये ऑडियो कार्ड मिलता है। वाह बढ़िया, कीबोर्ड को निकाल लिया। कंपनी वालों ने गला फाड़ के लिखा है कि 34 वॉट देगा। 5 वॉट का आईसी देकर बताते हैं हमारा ये डब्बा बोर्ड का दम ही नहीं है कि इसमें ये 34 वॉट निकाल के दे। मैक्स टू मैक्स 10-11 वॉट निकाल के देगा। जाली निकाल के देखते हैं कि अंदर का एलईडी किस तरीके से काम करता है। अंदर के एलईडी सिंपल होंगे एआरजी वाले, वही है। अरे हमारे वो हाई पिक्सल एलईडी, सस्ते वाले पिक्सल जो रिबन टेबल होते हैं वैसे अंदर क्या है। छोटा बैटरी, दो सेल है और स्पीकर। अरे अच्छे नहीं हो